दादी समुद्र में गोता लगा रही होती हैं। तभी दादी को एक छोटा केकड़ा मिलता है। दादी केकड़े को अपने घर ले आती हैं और अपने घर के स्विमिंग पूल में छोड़ देती हैं। दादी केकड़े के लिए ढेर सारा खाना डालती हैं। अब केकड़ा धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और दारू पी के डांस करने लगता है। ये बात पूरे विश्व में फैल जाती है। लोग दूर दूर से केकड़े का डांस देखने के लिए आते हैं। एक दिन कुछ गुंडे हेलीकॉप्टर से आकर केकड़े को पकड़ लेते हैं और बेचने के लिए शहर की ओर ले जाने लगते हैं। तभी अचानक बाढ़ आ जाती है। लोग उसी बाढ़ में डूबने लगते हैं। यह देखकर केकड़ा हेलीकॉप्टर से जंजीरें तोड़ते हुए कूद जाता है और लोगों को अपनी पीठ पर बैठाकर सुरक्षित स्थान पर ले जाता है।